एक इलायची और एक लौंग को तवे या लोहे की छलनी पर अच्छी तरह से सेक ले। इतना सेकना है कि ये बिल्कुल काला पड़ जाए। लेकिन एक बात का विशेष ध्यान रखें कि इस खुराक को देने के बाद बच्चे को लगभग 1.5-2 घंटे तक पानी बिल्कुल ना दें। बच्चों को अगर बार बार सूखी खांसी या बलगम वाली खांसी हो रही है तो आज हम सूर्या केयर में लेके आए हैं इसका आयुर्वेदिक इलाज। इसके लिए हमें चाहिए एक छोटी इलायची, एक लौंग और 1 चम्मच शहद। सबसे पहले एक इलायची और एक लौंग को तवे या लोहे की छलनी पर अच्छी तरह से सेक ले। इतना सेकना है कि ये बिल्कुल काला पड़ जाए। अब इसको रगड़कर इसका चूर्ण बना लेते हैं। इस चूर्ण को रात को सोते समय बच्चे को 1 चम्मच शहद में मिक्स करके चटा दें। अगर बच्चा 2-2.5 साल से छोटा है तो एक इलायची और एक लौंग के इस चूर्ण को 2 टाइम करें, यानी कि खुराक को आधा कर दें। लेकिन एक बात का विशेष ध्यान रखें कि इस खुराक को देने के बाद बच्चे को लगभग 1.5-2 घंटे तक पानी बिल्कुल ना दें। अगर बच्चा पानी पीने की जिद करता है तो उसे किसी खेल में उलझा दें। 2-3 दिन के लिए बच्चों को ज़्यादा ऑयली चीज़ें खाने को ना दें। इस आयुर्वेदिक दवा का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। ये सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी या काली खांसी सभी में प्रभावी है। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूर बताएं। वीडियो को लाइक कर सूर्या केयर को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आयुर्वेद और हेल्थ अपडेट की जानकारी आपको मिलती रहे। आयुर्वेद अपनाएं, सेहत बनाएं, स्वस्थ रहें, खुश रहें।